अगर आपको सर्दी जुकाम या खांसी हो रही है तो ये घर का बना आसान जूस जरूर पिएं। गले को आराम देगा और जल्दी राहत मिलेगी। जरूरी चीजें: 1 चम्मच नींबू का रस, 1 छोटी चम्मच अदरक का रस, 1 छोटी चम्मच शहद, 1 चुटकी हल्दी, आधा कप गुनगुना पानी। कैसे बनाएं? सभी चीजों को अच्छे से मिलाएं, धीरे धीरे घूंट घूंट करके पिएं। दिन में 1 या 2 बार लें। यह घरेलू नुस्खा पूरी तरह नेचुरल है, गले को राहत देता है और सर्दी खांसी में बहुत असर करता है। इसी तरह और आयुर्वेदिक नुस्खे जानने के लिए मेरे YouTube चैनल आयुष्मान आरोग्य चिकित्सा को सब्सक्राइब कर और बेल आइकन को जरूर दबाएं।